आपने आज तक बहुत तरह से मटन बनते देखा और खाया होगा, पर इस मटन की रेसिपी का कोई मुकाबला नहीं है। और अगर आप एक बार इस तरह से मटन बनाकर खा लोगे तो मैं 100% गारंटी के साथ बता सकता हूं कि आपको फिर कोई और मटन की रेसिपी पसंद ही नहीं आएगी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कुकर में सरसों तेल को डालकर बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम उसमें तेज पत्ता और प्याज को डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज को कुछ देर फ्राई करने के बाद जब वो अच्छे से गोल्डन फ्राई हो जाएंगे, उसके बाद हम इसमें सारे मटन के पीसेस को डाल देंगे। मटन को इसमें डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए 10 मिनट तक भून लेंगे। और अब हम इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट मिला देंगे और साथ ही साथ हम इसमें जीरा और गोलकी का भी पेस्ट को डाल देंगे। और इसके बाद